ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم لك الحمد كما انت اهله, وصل وسلم على سيدنا محمد كما انت اهله, وفعل بنا ما انت اهله, فانك اهل التقوى واهل المغفره. اللهم لا تردنا خائفين, بل ردنا الى ديننا ردا جميلا. اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا, ورحمتك ارجى عندنا من اعمالنا. اللهم انا نسالك الفوز في يوم القضاء, ونزول الشهداء, وعيش السعداء, والنصر على الاعداء, ومرافقة الأنبياء. يا ذا المن والعطاء, يا سميع الدعاء, يا رافع السماء. اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا, ولا مبلغ علمنا, ولا إلى النار مصيرنا. واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا, واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا, واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ومن لا يرحمنا, يا حنان يا منان. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا. اللهم لو إن كنت كتبتنا في السعداء فأثبتنا فيها, وإن كنت كتبتنا في الأشقياء فامحنا عنه. مكتبنا في السعداء فإنك تمحو ما تشاء وتثبت, وعندك أم الكتاب. يا حنان يا منان, أدخلنا الجنة من باب الريان, أدخلنا الجنة من باب الريان. يا ذا الجلال والإكرام, يا ذا الجلال والإكرام, يا ذا الجلال والإكرام. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما, اے اللہ یہ ہماری صورت کی مائیں بہنیں بیٹیاں بہویں بھائی جو جمع ہوئے ہیں تو ان سب کو قبول فرما. اے اللہ اس وقت میں فرشتے آسمانوں تک بھرے ہوئے ہیں اور اس گھر میں بھی فرشتے ہیں. اے اللہ ان فرشتوں کی آمین کو ہمارے لیے قبول فرما. جتنی مائیں بہنیں جمع ہوئی ہیں, جتنے ماں بھائی جمع ہوئے ہیں, اور ہماری یہ آواز جہاں جہاں تو پہنچائے اور جہاں جہاں پہنچے, ان کی اور ہماری قیامت تک کی آنے والی نسلوں کو قبول فرما لے. اے اللہ اچانک کا خیر ہمیں نصیب فرما, اچانک کے شر سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ جو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھے, میری ساری دعاؤں میں اس کا پورا پورا حصہ نصیب فرما, اور میرے سارے دینی کاموں میں ان کا پورا پورا حصہ نصیب فرما. اے اللہ اگر آپ نے ہمارا نام سعید اور نیک بختوں میں لکھا ہو تو ہمارا نام انہیں میں لکھے رکھیو, اور اگر آپ نے ہمارا نام شقی اور بدبختوں میں لکھا ہو تو ہمارا نام ان کے فہرست سے مٹا دینا, اور نیک لوگوں کے فہرست میں ہمارا نام لکھ لینا. لکھنا بھی آپ کا کام ہے, مٹانا بھی آپ کا کام ہے, لوہ قلم بھی آپ کے پاس ہے. اے اللہ سعیداؤں میں ہمارا نام لکھ لے اور سعدا میں ہمارا نام لکھ لے. اے اللہ ہمیں صورت سے خالی ہاتھ واپس نہ لوٹا, اے اللہ ہمیں صورت سے خالی ہاتھ واپس نہ لوٹا. اے اللہ صورت میں لوگ آتے ہیں کپڑے خریدنے کے لیے, ہیرے خریدنے کے لیے. اے اللہ ان صورت کے مسلمان مردوں اور عورتوں کو ایسا بنا دے کہ ساری دنیا کے امام ان کو بنا دے, اور اے اللہ دین کی یہاں سے پھیل رہا ہو تو اس کی غیب سے صورت شکلیں پیدا فرما. اے اللہ جس نے بھی مجھے دعاؤں کے لیے کہا ہو, دعاؤں کے لیے خطوط میں لکھا ہو, جن کا ہم پر کسی قسم کا حق اور احسان ہو, یا جو ہمیں مجھے اپنی دعاؤں میں یاد کرتے رہتے ہوں, میری ساری دعاؤں میں ان کا پورا پورا حصہ نصیب فرما. اے اللہ جن کے لڑکے اور لڑکیاں
शादी के लायक हो, गैर शादी शुदा हो, बेहतरीन जोड़ों का उनके लिए इंतजाम फरमा। जो बे औलाद हो, नेक साले औलाद उन्हें नसीब फरमा। जिनके औलाद तो है मगर ना फरमान है, उनकी ना फरमान औलाद को फरमा बरदार बना दे। ए अल्लाह, जो बीमार हो, कोई कैंसर की बीमारी में मुबतला है, कोई डायबिटीज की बीमारी में मुबतला है, कोई गुर्दे की बीमारी में मुबतला है, कोई घुटनों की बीमारी में मुबतला है, कोई हाड़ की बीमारी में मुबतला है, और कोई सर दर्द की बीमारी में मुबतला है, कोई आँख की बीमारी में मुबतला है, कोई हाथों की बीमारी में मुबतला है, कोई इश्क में मुबतला है, और कोई जाहिरी बीमारी में मुबतला है, और कोई नाजायज इश्क में मुबतला है। ए अल्लाह, इन सारी बीमारियों से तो हम सब की पूरी पूरी हिफाजत करना। जहाँ जहाँ आमीन कही जाए उनके लिए भी दुआएं कबूल फरमा। ए अल्लाह, मुसलमान मर्दों औरतों के लिए हलाल बिस्तरों का इंतजाम फरमा दे, हराम बिस्तरों से सुम्मत को बचा ले। हमारा खोया हुआ दीन हमें वापस दे दे, हमारा खोया हुआ कुरान वापस दे दे, हमारी खोई हुई इज्जतें वापस दे दे। ए अल्लाह, जो काम करने से आप खुश होते हो वो काम करने की हमें तौफीक अता फरमा, और जो काम करने से आप नाराज होते हो उससे हमें बचने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह, मेरे शहर में आने को तो कबूल फरमा। सूरत में कोई घर ऐसा न हो जिसमें बेनमाजी रह रहा हो, 100% नमाजी बना दे, 100% नमाजी बना दे, 100% नमाजी बना दे। ए अल्लाह, इनके दिलों में जो आमीन कह रहे हैं या आमीन कह रही है, या हमारी दुआओं पर दुनिया में जहाँ आमीन कही जाए, उनकी जो दिली मुरादे हैं, जो जायज तमन्नाएं हैं, आफियत से उनके जायज तमन्नाओं को पूरा फरमा कर उसमें खैर की शक्लें और सूरतें पैदा फरमा। ए अल्लाह, हमारे माँ बाप की मगफरत फरमा, हमारे माँ बाप की मगफरत फरमा, हमारे माँ बाप की मगफरत फरमा, उनकी हड्डी हड्डी को जन्नत नसीब फरमा। ए अल्लाह, उनकी हड्डी हड्डी को जन्नत नसीब फरमा। ए अल्लाह, ये मजमा जो आमीन कह रहा है, किसी के बाप का इंतकाल हो चुका है, किसी की माँ का इंतकाल हो चुका है, किसी की प्यारी बीवी का इंतकाल हो चुका है, किसी के प्यारे शोहर का इंतकाल हो चुका है, किसी के बेटे और बेटी का इंतकाल हो चुका है, किसी के बहू और दामाद का इंतकाल हो चुका है, किसी के सहेली और दोस्त का इंतकाल हो चुका है, और किसी के रिश्तेदार का और इंतकाल हो चुका है। वो कब्रों में इंतजार में है कि इस मुबारक मजलिस में हमें भी कोई याद रखता है कि नहीं रखता। ए अल्लाह, मरहूम जितने मुसलमान इस्लाम के हालत में दुनिया से रुखसत हो गए हो, उन सब की कब्रों को तो नूर से मनोर फरमा दे, उनके दर्जात को बयान फरमा दे, करवटों उन्हें आराम नसीब फरमा, उनके हड्डी हड्डी को जन्नत नसीब फरमा। ए अल्लाह, हमें मांगना नहीं आता मगर तुझे देना तो आता है, अपने कर्म से हमारी छोलियों को हिदायत से भर दे। ए अल्लाह, माँ बाप में जो जिंदा हो उनकी कदर करने की तौफीक अता फरमा, उनको सेहत अता फरमा, शिफाए कामिला आजिला अता फरमा। ए अल्लाह, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारे दिलों में डाल दे। ए अल्लाह, तेरे नबी की उम्मत बहुत परेशान है, तेरे नबी की उम्मत बहुत परेशान है, मर्द परेशान है, औरतें परेशान है, सिर्फ इस वजह से परेशान है कि हम कलमा पढ़ते हैं। ए अल्लाह, हमारे ईमान की भी हिफाजत फरमा, और हमारे जिस्मों की भी हिफाजत फरमा, हमारे दुकान और मकानों की भी हिफाजत फरमा, दीनी माशरे की हिफाजत फरमा। ए अल्लाह, एक दिन आएगा हम भी दुनिया से रुखसत हो जाएंगे, आज दूसरों की मौत की खबरें हमारे कानों तक पहुंचती हैं, एक दिन हमारी मौत की खबर दूसरों के कानों तक पहुंचेगी। कोई पानी गर्म कर रहा होगा, कोई नहला रहा होगा, कोई कफन तैयार कर रहा होगा, कोई मुश्क और अंबर लगा रहा होगा, बेहतरीन किस्म की कीमती अंगूठी निकाल ली जाएगी, कीमती मोबाइल छुड़वा दिया जाएगा, कीमती जेवरात निकाल लिए जाएंगे, और कीमती घड़ियां निकाल ली जाएंगी। मोहब्बत के दावा करने वाले एक एक जुमला कहकर वापस लौटेंगे, कुछ मुठ्ठियां मिट्टियां हदीये में देंगे, और एक जुमला कहेंगे, कब्र तक आपका इकराम कर लिया, आगे आपके अमल जाने, कब्र तक आपका साथ दे दिया, आगे आपके अमल जाने,
तो अल्लाह उस वक्त में हमारा मुईन और मददगार बन जा। अल्लाह उस वक्त में हमारा मुईन और मददगार बन जा। अल्लाह ये सूरत में जितने कब्रिस्तान में जो मुसलमान मुसलमान मथूर है, रामदर में हो, सूरत में हो, कुर्ब जवार में हो, उनके कब्रों को तू नूर से मुनव्वर फरमा दे। ऐ अल्लाह अगर गुनाहों की वजह से उन पर अजाब हो रहा है तो अजाब को तो हटा दे। माफ करने वाला तू है, तू तवाब है, तू गफूर है। सौ के कातिल ने तेरा दरवाजा खटखटाया, तूने खोल दिया। बदकार औरत ने तेरा दरवाजा खटखटाया, तूने खोल दिया। ऐ वो पाकजात, रात का अंधेरा भी तेरी तारीफ बयान करता है, दिन का उजाला भी तेरी तारीफ बयान करता है, चांद और सूरज भी तेरी तारीफ बयान करते हैं, बुद्ध भी तेरी तारीफ बयान करते हैं, मंदिर भी तेरी तारीफ बयान करते हैं, मस्जिदें भी तेरी तारीफ बयान करती है, मछलियां भी तेरी तारीफ बयान करती है, हर मखलूक तेरी तारीफ बयान करती है। कुल्लुन कद अलिमा सलातहू व तस्बीहा, तूने कुरान में फरमाया है जितनी चीजें मैंने पैदा की है सब मेरी तारीफ बयान करती है और सबकी तारीफ तो मैं सुनता भी हूँ समझता भी हूँ। ऐ अल्लाह तू हम सब भी तेरी तारीफ बयान करते हैं, उस तारीफ बयान करने को तो कबूल फरमा। ऐ पहाड़ों के वजन को जानने वाले, ऐ समंदरों के पैमानों को जानने वाले, ऐ कब्बे के बच्चे को उसके घोंसले में रोजी पहुँचाने वाले, ऐ टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने वाले, ए छोटे बच्चों को रोजी पहुंचाने वाले, ए दिलों के इशारात को पढ़ने वाले, ए दिलों के ख्यालात को पढ़ने वाले और ए आंखों के इशारात को देखने वाले, हम सब की तो पूरी पूरी मगफरत फरमा दी। ऐ अल्लाह दुआ खत्म होने के बाद हम जब अपने अपने घरों पर जा रहे हो, तेरे आसमान पर ऐलान हो रहा हो कि ए सूरत वाली मेरी बंदी हो, ए सूरत वाले मेरे बंदो खड़े हो जाओ, तुम्हारे गुनाहों को नेकियों से बदल दिया गया, हमारे दीन के सूरज को तो रोज नसीब फरमा, हमारे दीन के सूरज को रोज नसीब फरमा। ऐ अल्लाह वो पानी जो बादलों से आता है उससे खेतियां हरी भरी होती हैं, ये पानी मर्द मोमिन और मोमिना औरतों के आंखों से निकल रहा है, इससे तो इस्लाम के बाप को हरा भरा कर। ऐ अल्लाह जो मेरी तश्कील पर रोजाना 100 मरतबा सूरह इखलास पढ़े और सूरह फातिहा पढ़कर एक मरतबा अपने पानी पर दम करे और खूब दुरूद शरीफ पढ़े और खूब इस्तिगफार करे, जो मेरी तश्कील पर अमल करे उसकी कयामत तक के आने वाली नस्लों को तो कबूल फरमा ले और कयामत तक के आने वाली नस्लों के लिए ढेरों खुशियां नसीब फरमा और ये दुआ पूरी उम्मत के लिए तो कबूल फरमा। ऐ अल्लाह अपने फजल करम से हमारी सारी दुआओं को कबूल फरमा। जब तक सूरज उगता रहे तेरे नबी पर रहमत नाजिल फरमा, जब तक हवाएं चलती रहे तेरे नबी पर रहमत नाजिल फरमा, जब तक समंदरों में पानी बहते रहे तेरे नबी पर रहमत नाजिल फरमा, जब तक बुलबुलें चहचहाते रहे तेरे नबी पर रहमत नाजिल फरमा, जब तक हवाएं चलती रहे तेरे नबी पर रहमत नाजिल फरमा। ऐ अल्लाह आठ किस्म की हवाएं हैं और ये आठ किस्म की हवाएं चलती रहे तेरे नबी पर रहमत नाजिल फरमा। सातवें आसमान पर जो बड़ा समंदर है, जब तक वो समंदर बाकी रहे तेरे नबी पर रहमत नाजिल फरमा, और उस समंदर में जो मखलूक है वो बाकी रहे तेरे नबी पर रहमत नाजिल फरमा, जब तक जन्नत और जहन्नम बाकी रहे तेरे नबी पर रहमत नाजिल फरमा, जब तक अकदाम और अकलाम चलते रहे तेरे नबी पर रहमत नाजिल फरमा, और जब तक जमीन दाना उगाती रहे तेरे नबी पर रहमत नाजिल फरमा, जब तक चांद और सूरज का तकल्लुक बाकी रहे तेरे नबी पर रहमत नाजिल फरमा, और जब तक दिन और रात आते जाते रहे तेरे नबी पर रहमत नाजिल फरमा और तेरी शान निशान नाजिल फरमा। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल लदीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحق الله، ما ضاق أمر إلا فرجه الله، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أبني أعطيك سلام كرتهم पर एक मुख्तसर सा सबक दे देता हूँ, मेरे साथ पढ़ लो आप। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।
मैं जो पढ़ा रहा वो पढ़ लीजिए, पढ़ते ही दुनिया में जितने मुसलमान मर्द और औरतें हैं उन सब के बराबर अल्लाह नेकियां देगा। पढ़िए मेरे साथ, रब्बना उफिर ली वलिवालिदैया वलिलमुमिनीना यौम यकूमुल हिसाब। अल्लाह ताला इस पढ़ने पढ़ाने को कबूल फरमाए। वो शहर में तुम जो ले जा वहां जाकर दीन की बात करवा, और जहां जाने में शर हो तो अल्लाह हमारी हिफाजत। तो ये अल्लाह ताला ने सूरत के लिए एक दुआ कबूल की, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमें यहाँ पहुंचाया। आप लोगों को सबसे पहले तो मैं एक हदिया देता हूं, वो हदिया अपनी जिंदगी भर का मामूल बना लीजिए। ये आपके उस्ताद की तरफ से हदिया है, जैसे माँ बाप की तरफ से कोई चीज हदिया मिलती है तो आदमी औरत उसे बहुत संभाल के रखते हैं कि भाई माँ ने दी थी ये चीज, कहते हैं मेरे बाप ने ये चीज दी थी, बहुत हिफाजत से रखती है। क्यों रखती है हिफाजत से? कि एक निस्बत है माँ के साथ, एक निस्बत है बाप के साथ। तो उलमा ने लिखा है कि माँ बाप से ज्यादा जो है उस्ताद का हदिया ये ज्यादा कदर वाला होता है। मैं आपका उस्ताद, आप मेरा सबक सुनती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और आपके उस्ताद का बेटा भी हूँ। मेरे वाले साहब रहमतुल्लाह अलैह भी आपके उस्ताद थे, और अल्लाह ने मुझे भी आपका उस्ताद बनाया है कि रोजाना कुछ न कुछ एक्स्ट्रा सबक, कुछ न कुछ सबक बयान वगैरह व्हाट्सएप पर आते रहते हैं। ये सिर्फ अल्लाह का फजल है, अल्लाह उसे कबूल फरमाए। तो ये हदिया मेरी तरफ से कबूल कर लें आप, और जिंदगी भर का मामूल अगर बनाओगी इंशाल्लाह तो अल्लाह के साथ से उम्मीद है कि आपको बहुत फायदा होगा, रूहानी फायदा भी होगा, जिस्मानी फायदा भी होगा। अब नंबर वन में हदिया दे रहा हूं, ये लिखते जाइए आप। नंबर एक, 24 घंटे में 100 मरतबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाह वहद पढ़ने की आदत डाल दीजिए। बस 24 घंटे में जब भी पढ़े, आसान तरीका तो ये है कि हर फर्ज नमाज के बाद 20-20 मरतबा पढ़ लो तो जो 24 घंटे में 100 मरतबा हो जाएगा इंशाअल्लाह। और अगर अय्याम है तो न पढ़े, बस ये है। और जब भी शुरू करें तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम से शुरू करें। हर मरतबा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ना ज़रूरी नहीं है। जैसे खाना हम शुरू करते हैं तो पहले मरतबा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ते हैं, हर लुक्मे पर बिस्मिल्लाह रहमान रहीम नहीं पढ़ते। हर लुक्मे पर अगर बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ेंगे तो खाएंगे क्या? आदमी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ता रहेगा बेचारा, उसको खाना भी तो खाना है। इसलिए जब शुरू करें आप बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ लीजिए। आपने बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़कर कुल अल्लाह वह पढ़ना शुरू किया, 15 मरतबा पढ़ लिया, 25 मरतबा पढ़ लिया, फिर खाना पकाने लग गई कोई बात नहीं, बाद में पढ़ लेना। या खाना पकाते पकाते भी अगर पढ़ोगी तो वो उसका नूर जो है वो खाने में जाएगा इंशाअल्लाह। जो खाना खाएगा वो अल्लाह ताला उसको भी हिदायत देगा, उसकी परेशानी भी दूर करेगा। तो 100 मरतबा 24 घंटे में सूरह इखलास पढ़ने की आदत डालनी है इंशाअल्लाह। उससे क्या होगा? उससे दुआएं कबूल होंगी इंशाअल्लाह, परेशानियां दूर होंगी। जो दुआ मांगोगे वो दुआ कबूल होगी। सबसे पहले अपने लिए दुआ मांगो, फिर जो है पूरी उम्मत के लिए दुआ मांगो। जब अल्लाह से ही लेना है तो आदमी ज्यादा क्यों न ले? देना अल्लाह को है, हमको तो यानी हमें तो देना नहीं है उम्मत को। पूरी उम्मत के लिए मांगो, दिल खोल के मांगो, लेकिन पहले अपने लिए मांगो। ये मेरी एक नसीहत है, ये एक बात हो गई। दूसरी बात ये कि सूरह फातिहा से दोस्ती कर लो। आजकल बीमारियां बहुत हैं, जितनी बीमारी है, किसी को कैंसर की बीमारी लग गई, किसी को डायबिटीज की बीमारी लग गई, किसी को घुटनों की बीमारी लग गई, किसी को गुर्दे की बीमारी लग गई। इलाज महंगे हैं, अब इलाज महंगे हैं तो आदमी कहाँ कहाँ मगन मगनमारी करें। तो इसलिए कि ये जो बता रहा हूँ, ये दूसरा हदिया बता रहा हूँ,
सूरह फातिहा से दोस्ती कर लो 24 घंटे में एक मरतबा। पानी पर दम कर दो आप, वही पानी चाय में इस्तेमाल होगा, वही पानी शरबत में इस्तेमाल होगा, वही पानी जो है अपना रोटी बनाने में इस्तेमाल होगा, वही पानी सालन में इस्तेमाल होगा, घर वाले जो है उसे खाएंगे तो घर वालों की जाहिरी और बातिनी बीमारियां भी दूर होंगी। ये दो हदीये हो गए, सूरह इखलास ये सदा बहार 24 घंटे में 100 ये हदीया, इसको याद रखना। ये मेरा बहुत मेरी चीज, मैं अपनी उम्र के आखिरी हिस्से में आपको हदीया दे रहा हूँ। इधर मत कि सूरह इखलास जो है ये अल्लाह को बहुत पसंद है। एक सहाबी थे, उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर कहा कि हजरत मुझे कुल हुवल्लाहु अहद से बहुत मोहब्बत है। तो आपने फरमाया अगर तुझको कुल हुवल्लाहु अहद से मोहब्बत है तो जा अल्लाह को भी तुझसे मोहब्बत है। कितनी बड़ी चीज है कि अल्लाह भी हमसे मोहब्बत करे और धूम मचती है आसमानों पर। अपने लिए वजीफा करके रखो, अल्लाह हिम्मत दे तो कम से कम अपनी जिंदगी में 5 लाख मरतबा पढ़ के अपने लिए रखो। जब मरकर कब्र में जाओगी तो मैं बहुत याद आऊंगा, कह रहे किसने क्या हदिया दिए, कितनी कितनी नेकियां मिल गई मुझको। 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ने से पूरा कुरान पढ़ने का सवाब मिलता है और 10 मरतबा पढ़ने से जन्नत में महल तैयार हो जाता है। ऐसा ही से ये हदीस में कई मरतबा व्हाट्सएप के सबक में मैं इसे कह चुका हूँ। एक डॉक्टर नहीं थी, जब नवाब मस्जिद में मेरे प्रोग्राम होते थे बम्बई में रमजान के महीने में, तो एक डॉक्टर नहीं थी, वो डॉक्टर नहीं जो है उसने भी सुना तो उन्होंने कहा कि माशाल्लाह मैंने पढ़ना शुरू किया। इस हफ्ते में डॉक्टर ने जो है अमेरिका और कनाडा में, कुछ दिन कनाडा में रहती है कुछ दिन अमेरिका में रहती है। अभी हमारा अप्रैल 2019 में हमारा सफ़र हुआ अप्रैल मई में, तो हमें मिलने के लिए भी आई थी। तो उसने मुझे कहा कि मौलवी साहब 5 लाख मरतबा तो मैं एक मरतबा पढ़ चुकी हूँ और आपको हदिया दे दिया मैंने। तो सूरत वाली बहनों को भी मैं कहता हूँ मुझे भी हदिया देना। पैसे का चंदा तो मांगते नहीं हम, लेकिन नेकियों की सबको जरूरत है, उस्ताद को भी हदिया देना चाहिए कि साहब जो है ये पढ़ कर कुछ हमें भी दे दो। अच्छा खुद तो उसने कहा कि मौलवी साहब अल्लाह ने मुझे इतनी बरकत दी, इतनी बरकत दी कि मेरी सारी बेटियां डॉक्टर मियां बन गई, सारे बेटे डॉक्टर बन गए, बहुएं सारी डॉक्टर नहीं, दामाद सारे डॉक्टर। और बोले कर अभी टॉप 1 डॉक्टरों में हूँ अमेरिका और कनाडा के, कभी ऑपरेशन करने जाती हूँ तो अल्लाह से सिर्फ इतना कह के जाती हूँ ए अल्लाह सूरह इखलास की बरकत से मुझे इसमें कामयाबी आता फरमा। जहाँ बड़े बड़े डॉक्टर जो है वो थक जाते हैं या हार जाते हैं, अल्लाह ताला मेरे जरिए से काम करा देता है। मैंने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं उसको कहता हूँ ला इलाहा इल्लल्लाह। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि वैंकूवर में, कनाडा में वैंकूवर में, टोरंटो में मेरी खुद की तबीयत खराब हुई और वहाँ कोई डॉक्टर जल्दी इलाज करता नहीं है, उनको डर लगता है कि गोली गलत दे दी तो उसको करते हैं वो। हाँ अमरीका वगैरह में सब यानी बहुत डरते हैं, यानी बहुत एहतमाम होता है, कोई बीमार हो जाए तो बहुत, यानी बीमार हो जाए तो परेशानी और कोई मर जाए तो परेशानी, वहाँ मरना भी टेंशन, बड़े मसले होते हैं। मेरे खुद की तबीयत खराब हुई सफर दौरान सफर, और मैंने साथियों से कहा, मैंने कहा भाई इस डॉक्टर को बुलाओ, हमारी तबीयत ठीक नहीं लग रही। अरे बोल रहा आपकी डॉक्टर जी, अरे हाँ हाँ हाँ, मैंने फोन किया तो उसने खुद ने अपनी अपने दामाद को भेजा स्पेशल सफर करके, भी मौलाना को देखो क्या है क्या नहीं। दामाद आया और उसकी बेटी आई, फिर उसका दूसरा दामाद आया, कहीं से फ्लाइट पकड़ के कहीं से कारें लेकर, भी मौलाना को क्या है क्या नहीं सब कुछ जो है उन्होंने सब देख दाख कर कहा मौलाना थोड़ी देर के लिए हमारे क्लिनिक पर आना पड़ेगा। मैंने कहा ये मसला गलत है, तुम्हारे क्लिनिक पर आना ये मसला गलत नहीं, मौलाना थोड़ा सा जो है वो हम चेकअप कर लेंगे आपका पूरा, और बिल्कुल टाइम नहीं लेंगे, हमारे यहाँ बहुत भीड़ रहती है, लेकिन आपको सीधा कार से आना है 15 मिनट बस।
हम गए 15 मिनट उन्होंने चेक किया, सारे जो एक्सरे वगैरह निकाले थे निकाले, फिर उन्होंने कहा मैडम दुआ कर दो, दुआ के लिए लाए हैं। अरे मैंने कहा अल्लाह भला करे तेरा यार, मुझे वहां से उठा कर क्या लाया दुआ कराने के लिए, दुआ तो मैं वहां से भी कर लेता, वहां से मेरी दुआ पहुंच जाती तेरे होट, मैंने बोले दुआ कराने के लिए लाई हूं मैं यहाँ। तो ये बरकत है। एक सहाबी है मुआविया इब्ने मुआविया लैसी अंसारी, हदीस शरीफ में इनका नाम आता है। इनका इंतकाल हुआ मदीना मुनव्वरा, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक में थे। अब मदीना मुनव्वरा से तबूक 700-800 किलोमीटर दूर, मदीना तो खाली था, तबूक के मौके के ऊपर माजूरीन थे कुछ लोग मदीना मुनव्वरा में, बाकी तो अक्सर तबका अक्सर मजमा जो है वो गया हुआ था तबूक, मदीना मुनव्वरा खाली। इनका इंतकाल हो गया मदीना मुनव्वरा में, तो हजरत जिब्रील जो है वो आए हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कहा कि हजरत मुआविया इब्ने मुआविया लैसी अंसारी का इंतकाल हुआ है, तो मैं ये पूछने आया हूं कि उनका जनाजा हम लोग मदीना में पढ़े या उनका जनाजा उठाकर यहां तबुक लाएं। आपने फरमाया कभी आदमी जहां मरता है वहां दफन हो जाता है, कोई भी जनाजा पढ़ ले, लेकिन इनका इतना एहसास क्यों, इनकी इतनी बड़ी इज्जत क्यों, क्या रीजन है, क्या सबब है, इतनी इज्जत है कि आसमानों से फरिश्ते आ रहे हैं और कह रहे हैं पूछ रहे हैं और जिब्रील आकर पूछ रहे हैं, जिब्रील का एक मकाम है। एक तो आम फरिश्ते आकर पूछे और एक सारे फरिश्तों का सरदार आकर पूछे, बहुत बड़ी चीज है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील को अपना वजीर बनाया। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल का वक्त करीब आया तो अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने पूछा कि आपकी जनाजे की नमाज कैसे पढ़ेंगे, आपको गुस्ल कैसे देंगे, आपको ये पूछा अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया देखो मेरे जनाजे की नमाज सबसे पहले मेरे दो वजीर पढ़ेंगे। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने पूछा कि आपके दो वजीर कौन, ये कहा जिब्रील और मीकाईल। ये आपने फरमाया कि जिब्रील और मीकाईल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जनाजे के नमाज हमारे तरफ नहीं पढ़ी पड़ी गई थी, अल्लाह अकबर क्या कहते हैं सब नमाज पढ़ते हैं नहीं। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था मेरा इंतकाल हो जाए मुझे गुस्ल दे दो, मुझे कफन पहना दो, तो जो है मेरा जनाजा रख देना, सबसे पहले मेरे दो वजीर आकर जो है मेरा जनाजा पढ़ेंगे, सलाम करेंगे, सलाम अलैका या रसूलुल्लाह, फिर उसके बाद बाकी फरिश्ते आएंगे सारे के सारे, आसमान के सारे फरिश्ते वो आकर जनाजे की नमाज पढ़ेंगे। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन बहुत देर से हुई है, पीर के दिन इंतकाल हुआ है और बुध की रात में दफन किया है, रिवायत में आता है। इतनी ताखीर क्यों हुई, सारे फरिश्ते उतरने थे और फिर हुजूर ने कहा कि फिर जो है हम सब मुहाजिरीन आएंगे, फिर उनके घर वाले आएंगे, फिर वो बच्चे आएंगे, फिर उनके गुलाम आएंगे, फिर अंसार आएंगे, फिर फला आएंगे, फिर जिन्नात आएंगे, तो सब ने जनाजे को जो नमाज पढ़ी तो भीड़ इतनी थी, तो इसलिए जनाजे को दफन करने में देर हुई। तो पीर के दिन इंतकाल हो गया था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, लेकिन अब देखो तारीख की किताब मिलेगा भी दफन कब हुए, यू का लैलतुल अरबिया मंगल का दिन गुजर के रात को बुध वाली रात लग गई, आखिरी हिस्से में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दफन किया। इतनी भीड़ थी तो हुजूर ने कहा जिब्रील मेरा वजीर है, सबके तमन्ना थी, किताबों में लिखा है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इंतकाल हुआ तो हर आदमी चाहता था कि किसी तरीके से मैं कुछ खिदमत करूं, पानी लाऊं। तो अब्दुल्लाह इब्ने मसूद पहले पूछ चुके थे, ये कहा हजरत आपको गुस्ल कैसे देंगे, ये क्या करेंगे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे घर वाले मुझे गुस्ल देंगे, मेरे रिश्तेदार यानी अली है, फजल इब्ने अब्बास है, हजरत अब्बास है, ये जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी रिश्तेदार है। तो मुग़ीरा इब्ने शोबा जो है बहुत होशियार सहाबी थे, वो कहते थे मैं भी कुछ
चांस ढूंढता था, ये तो सूरत वाले भी चांस ढूंढते हैं, कोई चांस मिले तो, मगर वो सब एक चांस ढूंढ रहे थे, बोले कि मुझे भी हुजूर की खिदमत का मौका मिले। चांस मिला नहीं, इसलिए कि पूरा मदीना है, एक आदमी को क्या चांस दे। तो मगर अपने शब जो है बहुत होशियार साहबी थे, हजरत उमर जो यानी इतने इतने समझदार थे कि बड़े बड़े अमीरों के पास, बादशाहों के पास हजरत उमर उनको भेजते थे बात करने के लिए, कासिद बनाकर, मुसलमानों का कासिद किसरा के पास जाता था ये मगर अपने शोभा। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले कह दिया था मुझे गुसल जो है वो देंगे मेरे घर वाले देंगे, तो पानी वगैरह सहाबा लाते थे, करते थे जो भी है, लेकिन मगर अपने शोभा कहते थे मुझे कोई चांस मिला नहीं, भीड़ भाड़ थी, कोई अंदर जाने ही नहीं देता था। लेकिन देवोशिया तो मगर अपने शोभा ने चालाकी की, और वो ये की जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दफन यानी कब्र में दाखिल कर दिया तो भीड़ भाड़ थी, हजरत अली हजरत अब्बास वगैरह आगे आ गए थे, हजरत अबू बकर हजरत उमर ये जो शुरा वाले जो बड़े बड़े लोग थे ये आगे आ गए थे, मगर अपना शोभा जो वो आगे से बढ़े और आगे बढ़कर अपनी अंगूठी जो कब्र में डाली, सबने देखी कि मगर अपना शोभा अच्छा ऐसे तरीके से डाली कर लोग समझे कि गिर गई है, डालना अलग चीज है गिरना अलग चीज है, लेकिन डाली थी उन्होंने, साहब ये समझे कि गिर गए। तो अब मगर अपने शोभा ने कहा अली से, क्योंकि वही ज्यादा जिम्मेदार थे, ये बोला अरे भाई अली मेरी अंगूठी गिर गई, भैया समझो तो मैं निकाल लो, हाँ हाँ निकालो निकाल लो। तो मगर अपना शोभा कहते हैं कि मुझे अंदर कब्र में दाखिल होने का चांस मिल गया, और वहां दाखिल हुआ और दाखिल होकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोसा दिया और खूब प्यार किया, और सबसे आखिर में हुजूर के जिस्म से जिस्म लगने वाला जो है वो मेरा है, ये मगर इब्न शबा के साहबा पूछते थे कि डाली थी गिरी थी, बोले जी डाली थी गिरी नहीं थी, चांस मिला ही नहीं था, तो मैं चांस ढूंढ रहा था कि कोई चांस मिले मुझे, कि ताकि मैं भी करूं, इसलिए हुजूर के इंतकाल की खबर सबसे पहले मगर इब्न शबा ने दी, बोले हुजूर के इंतकाल की खबर मैंने दी और क्या मुझे कोई चांस ही नहीं मिला, इसलिए सारे साहबा मुसलम समझे कि इंतकाल हुआ है कि नहीं हुआ। तो मगर अपने शबा कहते थे कि नहीं इंतकाल हो गया है हुजूर का, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेहोशी नहीं है, जब कोमा में होता है पता नहीं चल रहा है ना, तो इंतकाल हो गया है। इनकी इस राय पर जो है सारी उम्मत मुत्तफिक हो गई कि हाँ नहीं इंतकाल हो गया है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ये आखिर में निकलने वाले हैं ये मगर अपने शबा। तो साहब अब आपने पूछते थे कि भाई तुमने अंगूठी डाली थी या गिर गई थी, बोले डाली थी, मुझे कोई चांस नहीं दे रहा था, एक लोटा पानी डालना है, लेकिन इतनी भीड़ थी कि कोई चांस नहीं, फरिश्ते भी है जिन्नत भी है मुहाजिरीन भी है अंसार भी है, मैंने कहा मुगैरा आज तेरे चाले की क्या काम आएगी, तो बोले मैंने अंगूठी डाल दी और आखिर में जाकर जब एकदम प्यार करना शुरू किया, साहबा कहने लगा अरे भाई निकलो भाई निकलो भाई निकलो, तब जाकर घबरा के निकला, वरना मैं तो और बैठा रहता वहां। हुजूर ने जिब्रील को वजीर बनाया, मेरे तो वजीर आकर जो मेरे जनाजे की नमाज पढ़ेंगे, पहले बाद में फरिश्ते आएंगे, पहले आसमान के फरिश्ते, सातवें आसमान के फरिश्ते, फला फरिश्ते फला फरिश्ते, सातवें आसमान के ऊपर एक बहुत बड़ा समंदर है, हदीसों में आता है दुनिया में जैसे समंदर है ना, उस दुनिया का समंदर तो छोटा है, क्यों कि यहाँ जमीनें भी है, यहाँ बागात भी है जंगलात भी है, यहाँ जो है शहर भी है देहात भी है समंदर भी है, यहाँ खुश्की भी है पानी भी है, लेकिन सातवें आसमान के ऊपर जो समंदर है सही रिवायत में आता है कि वो पानी ही पानी है 100% पानी ही पानी कुछ नहीं, और बहुत जबरदस्त पानी, बताओ कितना बड़ा समंदर होगा, उसके ऊपर फरिश्ते
उन फरिश्तों के गुंजे चार फरिश्ते हैं जो अल्लाह के अर्श को उठाए हुए हैं और हर वक्त में अल्लाह की तस्वीर बयान करते हैं। सब ने आकर जनाजे की नमाज पढ़ी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बारी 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 हुजूर ने कह दिया था। सिर्फ इख्तलाफ क्या हुआ कि हुजूर को गुस्ल कैसे दे, यानी कफन कपड़े निकाले नहीं निकाले। इसमें लोग जो है तसव्वुफ में पड़ गए कि नबी का कपड़ा निकाले कि नहीं निकाले। एकदम से नींद आ गई सबको और किसी कहने वाले ने जोर से कहा कि जिस कपड़े में हुजूर का इंतकाल हुआ है उसी में गुस्ल दो। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल की तरतीब शुरू हुई। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमसे बहुत मोहब्बत थी। आज मुझे अफसोस ये है कि हुजूर ने तो हमसे मोहब्बत की लेकिन हमने हुजूर से मोहब्बत नहीं की। रबीउल अव्वल में याद करते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, नहीं जितनी मेरी माए बहने बेटियां सूरत वाली जमा हुई हैं, ये नियत करके उठे कि 24 घंटा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे। ये नियत करो। कोई भी नमाजी सूरत में रहना नहीं चाहिए। जितनी माए बहने हैं ये कम से कम अपने घरों में नमाज शुरू कर दो। बेनमाजी अगर किसी की दुकान की तरफ देखता है तो वो दुकान भी उजड़ जाती है। बेनमाज़ मर्द और औरत किसी के मकान की तरफ देखेंगे तो उसके आंखों की नहुसत जाती है वहां। कितना खराब है बेनमाज़। ये अल्लाह ताला ने हमें अल्लाह का हुक्म दिया है कि नमाज नमाज। आखिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वसीयत थी वो यही वसीयत थी, अस्सला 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 वमा मलकत अयमानुकुम। नमाज को पाबंदी से पढ़ना, नमाज को पाबंदी से पढ़ना, नमाज को पाबंदी से पढ़ना और अपने मातहतों का ख्याल रखना, अपने मातहतों का ख्याल रखना। गुलामों का, नौकरों का, इस जमाने में गुलाम तो रहे ही नहीं। अभी हमारे नौकर हैं हमारे साथ जो काम करते हैं, काम करने वाली बेटियां हैं बच्चियां हैं घरों में काम करती हैं, नौकर होते हैं, उनका ख्याल रखना। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमला फरमाया और फरमाया मेरे दुनिया से जाने के बाद तुम ज़्यादा टेंशन न लेना, मेरी तुम्हारी मुलाकात हौज़े कौसर पर होगी। औरतों का दर्जा दिया, वमा मलकत अयमानुकुम में औरतें भी आती हैं जो और मर्दों के माता रहते हैं, जो मर्दों के माता रहते हैं। ख्याल रखें ये बताया। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर कहा कि हजरत सारी टीम आ गई है आपकी रूह कब्ज़ करनी है, अगर आपकी इजाजत हो। आपने फरमाया हाँ हाँ मैं तैयार हूँ, ऐसे कोई बात नहीं। आए तो हजरत जिब्रील ने कहा हजरत अगर आप तैयार हैं तो फिर जो है मैं हजरत ये बुला लूँ हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम को और वो तो उस करें। तो आपने फरमाया कि हाँ लेकिन जरा एक बात का खुलासा कर लो, ये मोहब्बत है, ये तुमसे मुझसे मोहब्बत है नबी को, ये मोहब्बत की वजह से ये हो रहा है कि मोहब्बत क्या है। खुलासा करवा रहे हैं, क्या खुलासा करवा रहे हैं कि मेरे बाद मेरी उम्मत का क्या होगा। हालांकि फातिमा भी है, आयशा भी है, मैमूना भी है, उम्मे सलमा भी है, हजरत हफ्सा भी है, सब घरवालियां भी हैं सब, लेकिन किसी का नाम हुजूर ने नहीं लिया, डायरेक्ट उम्मत का नाम लिया। मेरी उम्मत का क्या होगा। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि हजरत मैं पूछ के आता हूं। बहुत अच्छा, अल्लाह पाक ये आने के लिए तैयार है, आपके नबी आने के लिए तैयार है, लेकिन जरा खुलासा करना चाहते हैं। बात बता तो खुलासा करता है कि जैसे अंसार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर मदीना मुनव्वरा जा रहे थे तो एक अंसारी ने कहा कहते थे एक बात का खुलासा चाहता हूँ। आपने फरमाया पूछो क्या खुलासा चाहते हो। ये फरमाया कि मदीना आओगे अल्लाह आपको इज्जत देगा तो यहूद नसारा हमारे दुश्मन बनेंगे और अल्लाह आपको एक मकाम देगा, आपकी यानी सारी दुनिया में बात चलेगी, तो उस वक्त नाम हमें छोड़ मत देना। तो हुजूर इस पर हंसे कि क्या बात करते हो, ये तो महा यहूद नसारा की कॉलोनी है, सब बड़े बड़े लोग हैं। ये कहा नहीं मैं तुमको नहीं छोड़ूंगा, मेरा जीना भी तुम में है, मेरा मरना भी तुम में है, मेरी मौत भी तुम में है, मेरी कब्र भी तुम में है। मक्का फतेह होगा लेकिन मक्का नहीं आऊंगा, मेरी कब्र यहाँ नहीं बनेगी।
तो ये खुलासा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मौत पर जिब्रील से कर रहे हैं। ये मोहब्बत है, मतलब मौत पर आदमी कहा याद करता है, मौत पर तो आदमी अपने बच्चों को याद करता है, तो मौत पर किसको याद करता है, कि बच्चों को, बीवी को, बेटी को, बेटे को। या एक बात कह रहे हैं सिर्फ कि जिब्रील में आने के लिए तैयार हूं रफीक आला, लेकिन मेरी उम्मत का क्या होगा। जिब्रील सलाम ने आकर पूछा अल्लाह ताला से, अल्लाह पाक ये पूछ रहे हैं, तो अल्लाह ने कहा प्यारे नबी जी को मेरा सलाम कहना और एक बात ये कह देना, अपनी उम्मत का टेंशन मत लीजिए, आपकी उम्मत के बारे में मैं आपको खुश कर दूंगा। वादा हो गया, वादा कर लिया कि अपनी उम्मत का टेंशन न ले, मैं आपको खुश करूंगा। ये मोहब्बत है, इसलिए जितनी इस वक्त में दुनिया में औरतें हैं वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहनें हैं, और जितने मर्द हैं ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भाई हैं, ये हुजूर की बहनें जमा हुई हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ने आपको बहन बनाया है। जब आपके इंतकाल के वक्त करीब हुआ तो आपने जिल्ला कहा भाई मुझे मेरे भाइयों से मिलना है, यानी भाई और बहनों से। तो सिद्दीक अकबर ने पूछा अलस्ते इख्वानका या रसूल अल्लाह, क्या हम आपके भाई नहीं है। आपने फरमाया ला ला बल अंतुम असहाबी, तुम तो मेरे सहाबा हो, तुम मेरे भाई नहीं हो। मेरे भाई तो वो है, मेरी बहनें तो वो है जिन्होंने मुझे देखा नहीं पर मेरी बात पर लब्बैक कहकर कदम उठा लेते हैं। सूरह इखलास पढ़ो ये मिलेगा, जब तीन मरतबा पढ़ो तो पूरा कुरान पढ़ने का सवाब मिलेगा। हमने देखा नहीं है लेकिन नबी ने बताया है, उस पर पढ़ते हैं। दस मरतबा पढ़ो जन्नत में महल तैयार हो जाएगा, तो नबी ने बताया है उस पर पढ़ते हैं। ये मोहब्बत है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और एक बात और बताओ, हर नबी को एक दुआ का चांस मिला है। सूरत की बहने बेटियां ध्यान से सुने ये मज़मून, ये मैंने कर्नाटक में किसी जगह बयान नहीं किया, ये आपकी मोहब्बत में और आपके तलब पर बयान कर रहा हूं। हर नबी को दुआ का एक चांस मिला है, एक चांस बस। क्या मतलब? अल्लाह की तरफ से हुक्म होगा, आपने काम कर लिया, आपका काम हमने पसंद कर लिया, अब आप एक दुआ मांग लीजिए, जो मांगोगे हम आपको दे देंगे। ये नहीं कि कल देंगे, परसों देंगे, एक साल बाद देंगे, दस महीने के बाद देंगे, दे या न दे थोड़ा सोचेंगे, कुछ नहीं, आपके जुबान से निकला और ओके, जो मांगना है मांगो। तो हर नबी ने अपनी एक एक दुआ मांगी, किसी ने छोड़ी नहीं, चांस था उसका। नूह अलैहिस्सलाम ने मांग ली रब ला तदर अला अल-अर्द मिनल काफिरीन दियारा, अल्लाह एक भी बेईमान को छोड़ना मत जमीन पर, तो सारे बेईमान खत्म हो गए। हर नबी ने एक एक अपनी मांगी, अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी चांस आया, हक है। जिब्रील अलैहि सलाम आए, हजरत बड़ा चेक लेकर आया हूं, बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं, ये चेक का जुमला समझाने के लिए कह रहा हूं, बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं, आप बैठे हुए थे, फरमाइए जिब्रील क्या खुशखबरी लाए हैं। ये कहा हजरत हर नबी का एक हक है, एक चांस है, हर नबी ने मांग लिया, आपका भी हक है, आपकी भी जिंदगी के आखिरी दिन गुजर रहे हैं, अब मांग लीजिए, जो मांगना हो अल्लाह ताला दे देंगे। सहाबा खुश हो गए कि मांगेंगे जब कोई चीज, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब क्या दे रहे हैं। आपने जवाब दिया और बहुत इत्मीनान से जवाब दिया, जिब्रील मेरा हक है, मेरा चांस है, क्या जमीन पर मांगना जरूरी है। भाई ये तो मुझे पता नहीं, ये तो अल्लाह को पूछना पड़ेगा, तब पूछो, पूछ कर आए कि अल्लाह भाई ये पूछ रहे हैं क्या जमीन पर दुआ मांगना जरूरी है, मेरा एक दुआ है जो मांगूंगा मिलेगी, क्या जमीन पर मांगना जरूरी है। अल्लाह ने कहा ना ना, हक है उनको, जहां चाहे मांगे।
वापस आए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं दुआ नहीं मांगता, मैं हशर के मैदान में मांगूंगा, यहां क्यों मांगू? साहबा ने पूछा हजरत आपने दुआ रिजर्व करवा ली अपने ऊपर के लिए, वहां क्या मांगेंगे? ये कहा मेरे गुनहगार उम्मती है ना मर्द और औरतें उन सबको जन्नत मिले, ये चांस, अपना हक दुनिया में नहीं मांगा, आखिर आखिरत में मांगूंगा सब कुछ जब मैं देखूंगा कि मेरे गुनहगार बंदे बंदियां यानी मेरी प्रिय उम्मती जो है मेरे भाई बहन ये जहन्नम में जल रहे हैं, अल्लाह को कहूंगा अल्लाह पाक मेरा हक है, तूने वादा किया है आप जो मांगो वो मिल जाएगा, अल्लाह पाक इन सब को जन्नत में दाखिल कर दे। मोहब्बत है लेकिन हम हमारे नबी से मोहब्बत नहीं करते, आज हमारी जिंदगियां हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के खिलाफ गुजरती, और मुझे अल्लाह माफ फरमाए कभी न कभी से कहीं न कहीं से मुझे इल्हाम हो जाता है, अल्हम्दुलिल्लाह किसी शहर में जाता हूं तो कुछ न कुछ अल्लाह डाल देता है, ऐसा लगता है कि यहाँ सूरत के अंदर फैशन बहुत फैल रही है, हालांकि मुझे कुछ पता नहीं है कौन बच्चियां हैं कौन माएं हैं कौन बेटियां हैं कहां से आई हैं क्या है क्या नहीं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि कुछ मामला गड़बड़ है, इसलिए फैशन से बचो, फजूल खर्ची से बचो, अल्लाह ने माल दिया है सही जगह लगाओ, अल्लाह ने सलाहियत दी है सही जगह लगाओ, इस्तेदाद दी है सही जगह लगाओ, अल्लाह ताला ने ताकत दी है सही जगह लगाओ, फैशन में मॉल में जाने में शादियों में अच्छे अच्छे कपड़ों में तेरी मेरी में, ये औरतों की आदत होती है तेरी मेरी करने की, तुम अपने पर जाहिर मत करो, सूरत की तकदीर अल्लाह बदल रहा है, हिंदुस्तान की तकदीर भी अल्लाह बदल रहा है, जब अल्लाह तकदीर बदले तो तुम्हें क्या करना चाहिए, फितने फितने क्या करना चाहिए, सुन्नतों को मजबूती से पकड़ो, मुसलमानों को मजबूती से पकड़ो, अहकाम को मजबूती से पकड़ो, जितना हो सके अपने लिए सूरह इखलास का वजीफा करो, आप मुझे याद करोगी, ये माइकल जैक्सन को जब मैंने इस्लाम की दावत दी, माइकल जैक्सन का नाम सुना होगा आपने, तो मैंने उसकी यही बात कही थी कि माइकल याद रखना जब तेरी मौत का वक्त आएगा तो हिंदुस्तान का फकीर तुझे याद आएगा, तो उसने कहा वाई क्यों, मैंने कहा कि मेरी बात मानी तो जन्नत की तरफ जाएगा, नहीं मानी तो जहन्नम की तरफ जाएगा, तो दोनों हाल में हिंदुस्तान का फकीर याद आएगा, काश कि मैं हिंदुस्तान के फकीर की बात मान लेता, सूरह इखलास वाली बात बता रहा हूं ना, अल्लाह आपकी जरूरतें पूरी करेगा इंशाल्लाह, 100 मरतबा रोजाना कम से कम पढ़ी लो और कोई देर नहीं लगती, ये बात बताओ आपको, और एक साथ नहीं पढ़ना कभी 10 मरतबा पढ़ लिया कभी 15 मरतबा पढ़ लिया कभी 5 मरतबा पढ़ लिया कभी रोटी पकाते पकाते पढ़ लिया, अरे सलफ सालिहात का मामूल था कि रोटी बनाते बनाते लस्सी बनाते बनाते, उस जमाने में चाय तो होती नहीं थी, चाय तो बात नहीं आई, लस्सियां बनाती थी उस वक्त में औरतें, लस्सियां बनाते लस्सी बनाते बनाते रोटी पकाते पकाते चावल चावल भी बात नहीं आए, चावल जो है ईरान से आए, मदीना मुनव्वरा में चावल नहीं होते, लेकिन ईरानी शहजादियां जब आई बांदिया बनकर तो उन्होंने हजरत उमर से कहा कि हमें चावल खाने, हजरत उमर ने कहा भाई चावल क्या होता है, हम तो हमारे ईरान में चावल खाती थी यहाँ तो चावल है नहीं, तो हजरत उमर ने ईरान से चावल मंगवाए, तब अरब में चावल दाखिल हुए, फिर उसकी फसल उगवाई और उन शहजादियों को खिलाए कि लो भाई इनकी तमन्ना है कि इनको चावल खिलाओ ईरान को, तो खाना पकाते पकाते पांच पांच पारे पढ़ लेती थी, लस्सी बना रही है पांच पांच पारे पढ़ लेती, 100 और ये मेरी तरफ से हदिया है उस्ताद की तरफ से, ये हदिया है, ये मेरा खास अमल है मेरा अपना साथी तजर्बा, और अल्हम्दुलिल्लाह अब तो ये अल्लाह ताला ने ऐसा चलाया कि माशाल्लाह जिन्नातों ने भी पढ़ना शुरू कर दिया, उनकी भी जरूरत है,
सौ मरतबा कम से कम रोजाना सूरह इखलास कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ लो और उसके बाद अपनी अपनी हाजत अल्लाह से मांगो, ए अल्लाह मेरी अच्छी जगह शादी करा दे, ए अल्लाह मेरे बेटी की शादी करा दे, ए अल्लाह मेरे बेटी की शादी करा दे, ए अल्लाह मुझे बेटा दे दे, ए अल्लाह मेरा कर्जा अदा करा दे, ए अल्लाह मुझे हज उमरा करा दे, जो हाजत है फला की बीमारी दूर कर दे, ए अल्लाह फला का रिश्ता करा दे, जो चाहिए मांगो, देने वाला अल्लाह है। और फिर पूरी उम्मत के लिए मांगो। और एक नसीहत और करता हूं कि फिर मरहूमिन को बख्श भी दो, इसारे सवाब सिर्फ मरहूम के लिए नहीं होता, ये हमारे जहनों में है ना कि इसारे सवाब मरहूम के लिए होता है, ना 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 नहीं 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 नहीं, इसारे सवाब के लिए मरहूम होना जरूरी नहीं है, जिंदे को भी इसारे सवाब कर सकते हैं, जब देना है तो जिंदा और मरहूम, लेकिन मुसलमान होना चाहिए बस शर्त, मुसलमान, काफिर को सवाब नहीं पहुंचता, मुसलमान को पहुंचता है, सबको दो, जब अल्लाह अल्लाह से लेना है और अल्लाह को देना है तो जरा दिल खोल के दो ना, दिल छोटा क्यों करते, तो दो हदीये मैंने दे दिए। सलफ सालेहीन सलफ सालेहात का मामूल था अपने घर में तख्ते लगाते थे और उसमें लिखते थे सूरह फातिहा से दोस्ती कर लो, सूरह इखलास से दोस्ती कर लो, ये लिखते थे ताकि याद रहे। दुल्हन घर में आई तो मियाँ सबसे पहले सवाल करता था, पूछता था हमारे घर में तो सूरह फातिहा और सूरह इखलास से बहुत दोस्ती है, तो वो दुल्हन कहती थी अल्लाह का शुक्र है हमारे घर में भी यही मामूल है, बीमार नहीं होते थे। आज जब आप सूरह फातिहा वाला अमल करना शुरू करोगी इंशाल्लाह, और बच्चों पर लिया ने सिर्फ 24 घंटे में एक मरतबा कोई भी पढ़ के दम कर दे पानी पर, वही पानी चाय में आएगा, वही पानी शरबत में आएगा, वही पानी आइसक्रीम में आएगा, वही पानी आप पीते रहोगे तो आपका जिस्मानी और रूहानी बीमारियां दूर होगी। दो हदीये हो गए। तीसरा हदीया, जितना हो सके दुरूद शरीफ पढ़ो। चौथा हदीया, जितना हो सके इस्तिगफार पढ़ो। इस्तिगफार में लंबा चौड़ा इस्तिगफार की जरूरत नहीं है, अल्लाहुम्मा गफिरली, अल्लाहुम्मा गफिरली, अल्लाहुम्मा गफिरली, ए अल्लाह मुझे माफ कर दे, ए अल्लाह मुझे माफ कर दे, ए अल्लाह मुझे माफ कर दे, बस इतना। ये चार हदीये आज 9 अक्टूबर 2019 को मैंने मेरी सूरत की बहनों को दिए, और यही हदीये मैं अरबों को भी देता हूँ, अरबी बयानों में हमारे जो होते हैं उनको भी देता हूँ, क्योंकि ये चीज़ें ऐसी हैं कि जो कुरान सुनने से टकराती नहीं, इधर उधर के वजीफे करो, इससे अच्छा मजबूत वजीफे करो ना भाई, कि जो आपकी, इसलिए मैंने कहा कि आप जब मर के जाओगे इंशाल्लाह अगर 5 लाख मरतबा सूरह इखलास पढ़कर आपने रख लिया अपने पास, तो आपका इतना बड़ा जखीरा हो जाएगा, इतनी नेकियां बनेगी, फरिश्ता कहेगा अरे इतनी बड़ी नेकी नानी है, आप सूरत की पूरी कितनी बड़ी नेकी नानी हो, याद आएगा हिंदुस्तान का फकीर, याद आएगा जो जैक्सन को कहा था ना, तो हिंदुस्तान का फकीर याद आएगा। अभी 2019 में मैं गया तो भी गया था उसके वहाँ, वो तो मर गया, लेकिन उसके सब जो भी है मैं मुस्तकिल गया समरकंद को हॉलीवुड अप्रैल 2019 में, साथियों से कहा मुझे ले जाओ उसके, इसलिए इसके आप जो है इसका मतलब ये नहीं है, कल मौलाना ने बहुत सारी बात बताई भी दीदी, अभी जैसे ने फर्ज दी छुट्टी, ये नहीं, फराइज तो फराइज है, नफली अमल फराइज का बदल नहीं हो सकता, फराइज ये अहकामात है, ऐसी बनो ऐसी बनो। देखो मैं आपको एक बात बताता हूं, हमारी सूरत की बहने बेटियां ऐसी बने कि अखबारों में ये ऐलान हो कि बेहतरीन कपड़ा चाहिए जापान चले जाओ, बेहतरीन कार चाहिए जर्मन चले जाओ, बेहतरीन किस्म का ऊद चाहिए आसाम चले जाओ, और बेहतरीन किस्म की जो कंप्यूटर्स के पार्ट चाहिए अमेरिका चले जाओ, बेहतरीन किस्म के मोबाइल चाहिए आप जो अमेरिका चले जाओ, बेहतरीन किस्म का थर्मस चाहिए इटाली चले जाओ, बेहतरीन किस्म की घड़ी चाहिए स्विट्जरलैंड चले जाओ, और बेहतरीन किस्म के मर्द और औरतें देखनी हो तो सूरत चले जाओ,
गारमेंट देखने लोग नहीं आएंगे, तुम्हारी जो कब्जे मिल है ना कपड़ों की, वो कोई देखने नहीं आएगा, तुम्हें देखने आएगा कि भाई सूरत की औरतें बहुत अच्छी होती है, सूरत के मर्द बहुत अच्छे होते हैं। ऐसे दिनदारी वाला माहौल बनाओ, अल्लाह आपको ऐसा बनाएगा कि आप चलते चलते जहां आंख उठा कर देखोगी अल्लाह वहां भी हिदायत को फैला देगा। या गुरपे में जा रही हो और किसी ने आपको देख लिया तो भी अल्लाह उसको हिदायत दे देगा। इसीलिए अकबाल कहा करते थे, इधर उधर की बात न कर, मुझे ये बता कि काफला क्यों लूटा, मुझे रहजन से गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल। आ किसकी जुस्तजू आवारा रखती है तुझे, आ किसकी जुस्तजू आवारा रखती है तुझे, राह भी तू, रहबर भी तू, रहरो भी तू, मंजिल भी तू। सबक फिर पढ़ सदाकत का, शुजाअत का, अदालत का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। अल्लाह तुझे दुनिया का इमाम बनाएगा। जमाना बड़े गौर से सुन रहा था, जमाना बड़े गौर से सुन रहा था, हम ही सो गए दास्ता कहते कहते, मुसलमान भी सो गया। मुझे डर है आज हमारी नमाजों का क्या हाल है, अल्लाह माफ फरमाए। एक तो नमाज भी होती नहीं है, फजर की नमाज कजा, फजर की नमाज जो कजा करेगी, हदीस शरीफ में आता है शैतान उसके कान में पेशाब कर जाएगा। अब बताओ बच्चा अगर हमारे कपड़ों में पेशाब कर जाए तो तीन मरतबा धोने से पाक हो जाएगा, लेकिन शैतान ने अगर कान में पेशाब किया कैसे पाकी होगी। और शैतान का पेशाब सबसे ज्यादा गंदा गिर रहा है तुम्हें आता है। इसलिए नमाजों का एहतमाम करो, नमाज ध्यान से पढ़ो, खुशू-खुशू से पढ़ो। और एक बात ध्यान में रखना, आप अगर नमाज नहीं पढ़ती हो, नमाज नहीं पढ़ते हो, ये मत समझना कि मैं नहीं पढ़ता ना, अल्लाह आपसे मुलाकात करना पसंद नहीं करता है, ये दलील है। अल्लाह आपको नहीं चाहता, अल्लाह आपसे और हमसे मोहब्बत करता है, उसकी क्या अलामत है, दो अलामतें। अल्लाह हमसे मोहब्बत करता है, अल्लाह को पूछा अल्लाह आपको मुझसे मोहब्बत है, अल्लाह दिखाई तो नहीं देगा, अल्लाह जवाब तो नहीं देगा, लेकिन दो अलामतें हैं। नंबर एक, नमाज पढ़ने की तौफीक मिल रही है नहीं मिल रही। नंबर दो, कुरान शरीफ पढ़ने की तौफीक मिल रही है नहीं मिल रही। अगर कुरान पढ़ने की तौफीक मिल रही है और नमाज पढ़ने की तौफीक मिल रही है, समझ लो कि अल्लाह हमसे मोहब्बत करता है। और अगर नमाज पढ़ने की और कुरान शरीफ पढ़ने की तौफीक नहीं मिल रही, समझ लो कि अल्लाह बहुत नाराज है, अजाब को लाता है। नेकियां करना आसान है, गुनाह छोड़ना मुश्किल है। आज हमारे माहौल का क्या हाल है बताओ, जेब में हराम कमाई होगी, जेब में हराम कमाई, और बुजुर्ग बनकर हलाल गोश्त की दुकान ढूंढेगा। अरे भाई हलाल गोश्त की दुकान कहाँ तक दिखाई हो, अरे भाई हलाल गोश्त की दुकान, अरे तेरे जेब में तो हराम कमाई है, इतना मुत्तफिक क्यों बन रहा। हलाल महता लोग समझे बहुत अच्छा आदमी है, नहीं ये ऐसा अच्छा नहीं बना जाता। अपने आप को एक के हवाले करो, ये मेरी नसीहत याद रखना, लिख लो इसे, अपने आप को एक के हवाले करो तो वो एक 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 को हमारे हवाले कर देगा। और अगर अपने आप को एक के हवाले नहीं किया तो वो एक हमको एक एक के हवाले कर देगा। ये हम परेशान हो जाएगी। माल का मिलना ये कामयाबी की निशानी नहीं है, माल का न मिलना ये नाकामी की निशानी नहीं है, हर हाल में अल्लाह का हुक्म का पूरा होना ये कामयाबी की निशानी है, और अल्लाह का हुक्म का टूटना ये नाकामी की निशानी है। अपने बच्चों की सही तरबियत करो, अपने शौहरों की इताअत करो, बेहतरीन फातिमा बनकर रहो, हजरत फातिमा सर्दी की रातों में ईशा की नमाज के बाद खड़ी हो जाती थी, मदीना मुनव्वरा में सर्दी बहुत होती है,
और मदीना मुनव्वरा में सर्दी की रातें लंबी भी बहुत होती, सब जगह सर्दी की रातें लंबी होती है, खड़ी हो जाती थी और खड़ी होकर क्या कहती थी, पढ़ना गुनाहगान करना शुरू करती थी, कुरान पढ़ना शुरू करती थी, नमाज पढ़ना शुरू करती थी, दूसरी रकात पर जब सलाम फेरती थी फजर की अजान होती थी, सलाम फेर कर आसमान की तरफ देख कर कहती थी, ऐ मेरे प्यारे अल्लाह तूने तेरी रातें भी तो बहुत छोटी बनाई थी और रात लंबी होती थी तो सब और मुनाजात करती, रातें बहुत छोटी बनाई थी, आपकी तरह औरत थी, खदीजा भी आपकी तरह औरत थी, कौन नहीं है कि वो अलग तरीके से बनी थी, आप अलग तरीके से बनी हो, जो जरूरत है आपकी है वही जरूरत है उनकी, लेकिन इल्म था तकवा था। अब्दुल्लाह मुबारक की बीवी खाना पकाती थी तो यहूद नसारा के यहाँ खाना जाता था तो यहूद नसारा इस्लाम कबूल करते थे, अरे भाई क्यों, इनका पता नहीं इस खाने में नूर है, खाना पकाते पकाते कभी सुभान अल्लाह पढ़ लो, कभी अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लो, बच्चों की सही तरबियत करो, रातों को बच्चों को सुला ये कहकर मत सुना बेटा सो जा सुबह स्कूल जाना है, ना ना ये जुमला मत कहो, बेटा जल्दी सो जा फजर की नमाज पढ़नी है, तभी तो ऐसी होती है। हमारे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि मेरी उनकी वालिदा यानी मेरी दादी कि मुझे करीब सुला कर जो है सूर्य बुरुज की तफसीर कहती थी, कभी जो है सूर्य कौसर की तफसीर कहती थी, ना बीना थी, कभी जो है कुरान का बेटा कुरान सुनाती थी, तो बचपन से ही मुझे कुरान से मोहब्बत हो गई थी, अब्बा फरमाते कि बचपन से ही मुझे कुरान से मोहब्बत हो गई, बचपन से ही मुझे किस्से याद हो गए। अच्छे बच्चे जानो, शेखुल हदीस जानो, ऐसे बच्चे जानो जो शेखुल हदीस बने, शेख अब्दुल कादिर जिलानी जैसे बने, जुनैद बगदादी जैसे बने, ऐसे अजाइम को हमारे के जमाने में औरतें गुनाह नहीं करती थी, आज तो अल्लाह माफ फरमाए गुनाहों का हमारे पास खजाना है, खजाना, सुबह हो तो गुनाह, शाम को हो तो गुनाह, गीबा झूठ बदगुमानी इन चीजों से बचो, इस्तेगफार की कसरत करो, चार हदीये मैंने आज आपको दिए हैं इसे मजबूती से पकड़ लो, अहकामात को पूरा करते करते। नंबर एक, 24 घंटे में 100 मरतबा सूरह इखलास पढ़ने की आदत डालो। नंबर दो, रोजाना एक मरतबा सूरह फातिहा पढ़कर पानी पर दम कर दो अपने घर में, तो जो बीमारियां हैं आपकी ये कैंसर वैंसर सब दूर हो जाएगा इंशाल्लाह, बचेगा, अगर बीमारी नहीं है तो भी आदमी बचेगा, बच्चे बचेंगे, सूरह फातिहा में शिफा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लामा इब्न तीमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे मुझे जो कुछ मिला है सूरह फातिहा और सूरह इखलास से मिला है। बड़े आदमी थे अल्लामा इब्न तीमिया रहमतुल्लाह, अल्लामा इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह, ये बड़े आदमी थे। और नंबर तीन, दुरूद शरीफ का एहतमाम करो जितना हो सके, कोई खास दुरूद में नहीं कहता, जो आपको जहन में आवे, जो आपको याद हो, दुरूद शरीफ की किताबें बहुत हैं, अभी हमारी नई मोमिन का हथियार भी आ रही है इंशाल्लाह, उसमें हमने अलग अलग किस्म के दुरूद शरीफ भी डाल दिए हैं, और नहीं अभी क्या नाम काम चल रहा है 5-6 महीने में इंशाल्लाह मार्केट में आ जाएगी इंशाल्लाह, और नई 26 सूरतें भी आ रही हैं हमारी, उसमें हम बदरीन के नाम भी हमने डाले, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम भी डाले, कि हुजूर के नाम भी याद करो, अल्लाह के नाम भी याद करो, बदरीन के नाम भी याद करो, भले लोग थे उनके नाम पढ़ने के बाद भी अल्लाह दुआएं कबूल करता है, उसका नाम ही रखा है मुस्तनद 26 सूरते, मुस्तनद मोमिन का हथियार, मुस्तनद अल्लाह की पना, मुस्तनद आसान दुआएं, मुस्तनद हलीमरे की दुआएं, उसका जो है छपेगी आहिस्ता आहिस्ता मार्केट में आ जाएगी, ढूंढती रहना इंशाल्लाह, उसमें से कई चीजें मैंने डाल दी है, लेकिन ये चार हदीये जो मेरी तरफ से दिए हैं, सूरह इखलास, सूरह फातिहा, दुरूद शरीफ और इस्तिगफार। कुरान में अल्लाह ने फरमाया, कुरान में, खुशहाली वाली जिंदगी गुजारना चाहती हो, खुशहाली वाली जिंदगी गुजारना चाहते हो, इस्तिगफार करो, यमत्तेकुम मताअन हसनन इला अजलिन मुसम्मा, कुरान में अल्लाह को इतना पसंद है इस्तिगफार, उठते बैठते एक जुमला से
अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह मुझे माफ कर दे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं दिन में मैं 70 मर्तबा इस्तगफार करता हूँ। हालांकि आपको इस्तगफार की क्या जरूरत, एक बात है मासूम है, 70 मर्तबा इस्तगफार करता हूँ। क्या फरमाते हैं, अल्लाह माफ कर दे, अल्लाह माफ कर दे। और आखिर में ये बात, हमेशा मैं दुआ करता हूँ उसके लिए जो मुझे अपनी दुआओं में याद रखता है। अगर आप मेरे लिए दुआ करोगी तो मेरे कुरान के तर्जुमे में पार्टनर, अपनी पार्टनरशिप, मेरे मोमिन के अधियार में पार्टनरशिप, मेरी बिखरे मोती में पार्टनरशिप, मेरे आज के सबक में अल्हम्दुलिल्लाह पार्टनरशिप, मेरे हज उम्र में पार्टनरशिप, मेरे सफर में पार्टनरशिप, ऐसा अच्छा पार्टनर भी मिलेगा आपको तो नहीं होता। आपका काम सिर्फ कितना है, दुआ। जो मुझे अपनी दुआओं में याद रखता है, मैं हमेशा दुआ करता हूँ कि अल्लाह मेरी सारी दुआओं में उसका पूरा पूरा हिस्सा अता फरमा, और अल्लाह उसको मेरे सारे कामों में मेरे साथ पार्टनर बना दे। तो पार्टनरशिप का हिसाब किताब तो अल्लाह को करना है, मैं तो आपको पहचानता नहीं, आप मुझे नहीं पहचानते, लेकिन ये कि दुआ एक बहुत बड़ी चीज है, ज़ाहिरुल ग़ैब। किसी मुसलमान के लिए पीठ के पीछे दुआ करना, ये दुआ की कबूलियत की सबसे बड़ी दलील होती है। और मोहब्बतें बांटो, मोहब्बतें बांटो, मोहब्बतें बांटो, नफरतों को मिटाओ, नफरतों को मिटाओ, ये नफरत है नफरतों के आपको खत्म करो, मोहब्बतों को बांटो, शोहर के अपने इताअत को। अगर जो मामूल है कुछ कुछ अनबन भी हो जाए ना, माफी मांग लो, क्या फर्क पड़ता है, माफी मांग लो, होता है। हसन अली मदद फातिमा में अनबन होती थी, इसमें आता है, कभी कभी मैं आयशा भी रुड़ जाती थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ये तो औरत का हुस्न है, कभी कभी मैं आयशा रुड़ जाकर टूट जाती थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, बैठ जाती थी एक तरफ, बे आयशा क्या हो रहा आज, ये कहा ना बस ठीक है। उसे फरमाया क्या, मुझे इसमें आजम सिखाओ, आपने फरमाया ना तुझे इसमें आजम अगर सिखाऊंगा तो पता नहीं क्या दुआ मांगेगी तू। तो मैं आयशा रुड़ कर बैठ गई, रुड़ कर बैठ गई, क्यों बैठी हूँ, ये तो आप मुझे इसमें नहीं, इसमें आजम तो नहीं सको, पता नहीं क्या मांगेगी। तो मैं आयशा आई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और आकर यूं कहा, मुझे इसमें आजम आ गया, मुझे याद हो गया, अच्छा मैंने तो सिखाया ही नहीं, मतलब ये कहा मैं अल्लाह से दुआ करूंगी, अल्लाह ए अल्लाह मैं तेरे सारे उन नामों की बरकत से दुआ मांगती हूँ जो तू जानता है और जो मैं जानती हूँ, और सारे उन नामों का बरकत से दुआ मांगती हूँ जो मैं नहीं जानती। अल्लाह तो जानता ही जानता है अल्लाह, और जो तेरे नबी को तूने सिखाए वो सारे। तो हुजूर बहुत हंस पड़े, ये कहा बहुत होशियार है, देख सारे सारे नाम आ गए उसमें, उसमें इसमें आजम भी आ गया। कभी कभी हुजूर कहते थे आयशा तू रूठ जाती है, मुझे अंदाजा लग जाता है आज आयशा रूठी हुई है। कैसे कैसे अंदाजा लगता है, ये कहा जब तू खुश होती है तो उठते उठते बैठते कहती है या रब मोहम्मद, या रब मोहम्मद, या रब मोहम्मद, और जब नाराज होती है तो कहती है या रब इब्राहिम, या रब इस्माइल, मेरा नाम नहीं लेती। तो ये मियां बीवी में चलता रहता है। एक मर्तबा तो फातिमा आ गई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गुस्से में, एकदम गुस्से में, बेटा फातिमा अंदर आओ, नहीं आऊंगी, दरवाजे पे खड़ी है, बेटा अंदर आओ नहीं आऊंगी। अब माए परेशान, हुजूर परेशान, भाई बुलाओ, क्या हुआ फातिमा को आज। यूं कहा मदीना में सब औरतें तज़किरा करती हैं कि हुजूर जो है अपनी बेटी का ख्याल नहीं रखते, तो मैंने तेरा क्या ख्याल नहीं रखा, ये तो बता, तो अंदर आकर बात तो कर, पता तो चले, अब तो बाहर खड़ी है। ये फरमाया कि अली जो है मुझे कई दिनों से कह रहे हैं मुझे दूसरी शादी करनी है, और अब मुझे हल्की बेटी से करनी है। ये बात निकली, ये तो फातिमा ने कहा, ये कई दिनों से मुझे कह रहे हैं मुझे दूसरी शादी करनी है और अब मुझे हल्की बेटी से करनी है। आपने फरमाया कि अच्छा ठीक है, अब ये तूने बात कही है,
अब हम जो करेंगे बात करेंगे। चुनाचे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया अस्सलातु जामिया अस्सलातु जामिया अस्सलातु जामिया, यानी ऐलान होता था कि आ जाओ मस्जिद में, आ जाओ मस्जिद में, आ जाओ। सब लोग मस्जिद में आए तो अली भी आ गए पीछे बैठे, माई भी कमरों में सुनने लगी। वहां हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा के फजाइल बयान किए, जिसने फातिमा को तकलीफ दी मुझे तकलीफ दी, जिसने ये किया उसने ये किया। हजरत अली बैठे हुए थे, हजरत अली ने सुन लिया कि कब मानो न मानो फातिमा ने शिकायत कर दी है। आज घर आकर हजरत फातिमा से कहा मैं दूसरी शायरी का तस्करा नहीं करूंगा, घबरा रुकी, लेकिन तूने हुजूर को कह दिया मैं कहीं का भी रहने का नहीं। ये होती है। एक मरतबा इससे भी लंबा किस्सा हुआ कि हजरत अली रुक कर चले गए, इत्तेफाक से हजरत अली गुस्सा होकर चले गए, कुछ बर्तन बर्तन फेंक कर यूं करके फेंक फाक कर ये। इतने में हुजूर पहुंच गए, हजरत फातिमा रेडी रो रही थी। चलो किस्सा बाद में सुनाएंगे, पांच में दस कम हो गए, दुआ कर लो, दुआ कर लो, बाद में सुना देंगे इंशाल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला